ये है दुनिया का सबसे दर्दनाक पौधा, जिसे अगर आपने गलती से भी छू लिया तो ऐसा दर्द होगा जैसे आपकी स्किन पर तेजाब डालकर उस पर एक बिजली का नंगा तार और लगा दिया हो। और इसका दर्द महीनों तक नहीं बल्कि सालों तक भी रह सकता है, क्योंकि इसकी दिल वाली पत्तियों पर बहुत बहुत छोटे जहरीले कांटे होते हैं और ये महीनों तक खाल में ही घुसे रहते हैं। इस गिम्पी गिम्पी नामक पौधे की सबसे अच्छी बात तो यह है कि इससे बचने की पूरी दुनिया में कोई भी दवा नहीं। एलिजेडली एक बार एक शख्स ने टॉयलेट पेपर की जगह इस पौधे की पत्तियों से कुछ साफ कर लिया था, जिसके बाद उसे ऐसा दर्द हुआ कि उसने अपने हाथों से अपनी जिंदगी को अनसब्सक्राइब कर दिया।